तुम अपने लैपटॉप की बैटरी की हेल्थ चेक करते रहा करो, जिससे तुम्हें पता चले बैटरी तुम्हारी किस हेल्थ की है। जिसमें इसको चेक करने के लिए कमांड प्रॉम्प्ट ओपन करना है। इसमें टाइप कर देना पावर CFG/बैटरी रिपोर्ट। एंटर प्रेस करते ही आपके सिस्टम में एक फ़ाइल क्रिएट हो जाएगी। जब आप इस फाइल को ओपन करोगे तो यहाँ दिखा देगा आपकी बैटरी रिपोर्ट क्या है। जैसे कि ये आपकी लैपटॉप की बैटरी है 41,000 mAh, और जो कि इस समय उसकी कैपेसिटी बची है 35 mAh। मतलब आपकी जो लैपटॉप की बैटरी है वो 35 mAh तक चार्ज होगी 100% करोगे तो। और भी काफ़ी सारी डिटेल्स हैं, इससे आप चेक कर लोगे इजीली।